दोस्तों, 2 गिलास पानी के अंदर 1 चम्मच शहद, 1 चम्मच अदरक का रस। अदरक का रस निकालने से पहले अदरक को अच्छी तरह से छील लेना। आधा चम्मच सौंफ, 1 मुलैठी का टुकड़ा और थोड़ी सी या 2 या 3 पत्तियां तुलसी की। इसको 2 गिलास पानी में अच्छे से इसका काढ़ा बना लेना और जब ये 3/4 हो जाए तो इसको दिन में 2 या 3 बार पी लेना। इससे खांसी में बहुत राहत मिलेगी।